رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. آج کی نماز تراویح کی نماز میں 20واں پارہ پڑھا گیا, 19 روزے ہو گئے الحمدللہ. کل سمجھے 20واں روزہ ہے اور کل کی رات ہو سکتا ہے شب قدر ہو, 21, 23, 25, 27, 29 ان تاخ راتوں میں شب قدر تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اس سلسلے میں انشاءاللہ وہ پورا پروگرام آپ جانتے ہیں. عشاء کی نماز 10 بجے شروع ہوگی, پھر تراویح ہوگی, پھر بیان ہوگا, پھر اس کے بعد وتر کی نماز رات کے 3 بجے پڑھی جائے گی. یعنی تقریباً 2 گھنٹہ سمجھیے آپ کے لیے دعا کے لیے, نفل نمازیں پڑھنے کے لیے وقت ملے گا انشاءاللہ. خیال یہ کرنا چاہیے کہ مغرب کے بعد سے ہی رات کا وقت شروع ہو جاتا ہے. آرام کرنا چاہیں آرام کریں, دعا کرنا چاہیں دعا کرتے رہیں, تلاوت کرنا چاہیں تلاوت کرتے رہیں. آخری رات میں جاگنا شروع رات میں جاگنے سے افضل ہے, اس لیے شروع رات میں سو بھی گئے 9:30 بجے تک کوئی بات نہیں, رات بھر جاگ سکتے ہیں. یہ آداب کل بیان کیے جائیں گے شب قدر میں کیا کرنا چاہیے. تو آج کی تراویح کی نماز میں جو آیتیں پڑھی گئیں ان کے چند آیتوں کا مطلب یہ ہے. 20واں پارہ پڑھا گیا, فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ ذات جس نے آسمانوں کو پیدا کیا اور زمین کو پیدا کیا اور تمہارے لیے آسمان سے پانی برسایا اور پھر ہم نے اس کے ذریعے رونق والے باغات اگائے, تم تو ان کے درختوں کو نہیں پیدا کر سکتے تھے, کیا اللہ کے سوا کوئی اور بھی یہ کام کر سکتا ہے؟ پھر بھی وہ لوگ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں. ہماری زندگی ایسی لاشعوری زندگی ہے, یعنی جو روٹین چل گیا بس ختم, کبھی ہمارے ایمان میں اضافہ ہوتا نہیں, جیسے ہیں ویسے ہی رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کبھی تو یوں کہا, اللہ کی نشانیوں پر غور کرو. کبھی کہتا اللہ تعالیٰ لقومی تفکرون, اللہ کے سب کرشمے ہیں نا, غور و فکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. کبھی تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقومی یعقلون, عقل ہوش حواس رکھنے والوں کے لیے پوری دنیا عبرت ہے. کبھی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لأولی الالباب, دل و دماغ والے لوگوں کے لیے یہ پوری دنیا ایک عبرت ہے, ایک سبق ہے. ایسا کئی جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ذکر کیا ہے. کبھی یہ کہا قل انظروا ماذا فی السماوات والارض, آسمانوں کو دیکھو زمین کو دیکھو, قدرت کی نشانی کا اندازہ کرو. ہم لوگ کیا نشانی کا انداز کرتے ہیں؟ کچھ نہیں. ہر چیز کو ہم کو چاہیے کہ صاحب ہم دینی نقطۂ نظر سے دیکھیں, آسمان کو دیکھیں, سبحان اللہ کتنے تارے ہیں, کیسا آسمان ہے, کتنے کروڑوں سال سے آسمان ہم کو چھت کا کام دیتا ہے, دیکھو آسمان کو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی صبح میں اٹھتے آسمان کو دیکھ کر سورہ آل عمران کی آخری آیتیں پڑھتے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب, بے شک آسمانوں کی تخلیق میں پیدا کرنے میں
زمین کے پیدا کرنے میں، رات اور دن کے آنے جانے میں عقل مندوں کے لیے بڑی نشانیاں. وہ پوری آیتیں پڑھتے، 10 آیتیں اللہ کے رسول. وہ کون ہے عقل مند؟ ہم لوگ کبھی اس پر غور کرتے ہیں کیا؟ کبھی نہیں. کھاتے پیتے ہیں، کبھی سوچتے بھی نہیں، یا اللہ یہ کہاں سے آیا، کیسے آیا، ہم کو تو کھلاتا پلاتا ہے، یہ سب کب ہوگا؟ جبکہ انسان کھانے سے پہلے دعا پڑھے، بسم اللہ، اللہ کی روزی کھا رہا ہوں میں، اللہ کا نام لے کر اس کا شکر ادا کر کے بسم اللہ کہہ کے کھاتا ہے. کھانے کے بعد دعا پڑھتا ہے، اللہ بغیر میری طاقت کے قوت کے کہاں کہاں سے لا کے مجھے کھلائے نا اللہ. یہی غور و فکر ہے، ہر چیز میں غور و فکر. آسمان کو دیکھ کر بارش برسی، کہاں سے آتی ہے بارش، کون برساتا ہے؟ فوراً اللہ کی طرف توجہ ہو جاتی ہے. بارش آنے سے پہلے اللہ بارش برسا، بارش برسا مانگتے رہتے ہیں. بارش برسنے لگتی ہے تو کہتے ہیں اللہم سیبا نافعا، اللہ خوب بارش برسا، اللہ خوب فائدہ ہونا. اللہ ہر چیز میں اللہ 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 کو یاد کرتے رہتا ہے. گھر میں آتا ہے تو اللہ کو یاد کرتا ہے، گھر سے نکلتا ہے تو اللہ کو یاد کرتا ہے، سواری پر بیٹھتا ہے تو اللہ کو یاد کرتا ہے، سفر میں جاتا ہے تو اللہ کو یاد کرتا ہے، سفر سے واپس آتا ہے تو اللہ کو یاد کرتا ہے. اس کو بولتے ہیں شعوری زندگی، سوچ سمجھ کے عقل کی زندگی گزارنا. بغیر کچھ سوچے سمجھے زندگی گزرتے چلے جاتی ہے، کچھ بھی فائدہ نہیں. بہت ہی بڑی تکلیف کی بات ہے یہ. کم سے کم مسلمانوں کو ایسے نہیں ہونا چاہیے. دوسرے لوگ ہیں اللہ کو نہیں مانتے یا بتوں کو مانتے، ان کے پاس وہ سب کچھ نہیں ہے. مسلمانوں کو تو ہر چھوٹی بڑی چیز میں اللہ کے متعلق غور کرنا چاہیے. قرآن کی ایک ایک آیت پڑھتے ہیں تو رک کے سوچتے ہیں، یا اللہ تو ایسے کہتا ہے، اللہ تعالیٰ تو ایسے بولتا ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے تقریباً 14-15 احسان گنائے، کافروں کے لیے بھی، ہم کے لیے بھی، ہمارے لیے بھی. تو اللہ کبھی تو اپنی نعمتوں کا ذکر کرتے ہیں، اللہ نے تم کو یہ کیا یہ کیا یہ کیا، سب اللہ نے کیا. کبھی تو اللہ تعالیٰ یہ ذکر کرتے ہیں، کیا تم نے فلاں قوم کو نہیں دیکھا جب انہوں نے اللہ کے خلاف کیا، رسولوں کی بات نہیں مانے، ہم نے ان کو تباہ و برباد نہیں کیا؟ نوح علیہ السلام کے قوم کو ہم نے تباہ و برباد نہیں کیا؟ لوط علیہ السلام کو تباہ و برباد نہیں کیے؟ ہود علیہ السلام کے قوم کو تباہ و برباد نہیں کیے؟ صالح علیہ السلام کے قوم کو تباہ و برباد نہیں کیے؟ فرعون کو نہیں ڈبائے؟ کتنی چیزوں کا ذکر کرتے. تم بھی اگر کرو گے نافرمانی، تمہارا بھی انجام یہی ہوگا. ہاں فرق ہے، کبھی اللہ کا فیصلہ آ کے ان کو ختم کیا، ہمارا فیصلہ انتظار کر رہا ہے. اللہ نے کبھی تو یہ بھی کہا کافروں سے بھی، وہ ہمارے لیے بھی ہے، وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. اگر تم حالت نہیں بدلو گے، اپنے آپ کو نہیں سدھارو گے، تم کو اللہ اٹھا کے پھینک دے گا، تمہاری جگہ دوسروں کو زمین میں بسائے گا. جیسے کہ پہلے قوموں کو اللہ نے تباہ و برباد کر دیا، ان کی جگہ دوسروں کو اللہ تعالیٰ نے بسائے دنیا میں. کتنی باتیں اللہ تعالیٰ ذکر کرتے ہیں، کبھی احسان کو یاد دلاتے، کبھی اپنی گرفت اور اللہ کی سزا کو یاد دلاتے. یہ دونوں چیزیں قرآن میں بار بار ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ کے بندوں کے تعلق سے اللہ کہتا ہے، کانوا یدعوننا رغبا ورہبا،
अल्लाह के नेक बंदे हमारी इबादत कैसे करते थे, डरते हमारी इबादत का हक अदा होगा क्या, अल्लाह कबूल करेगा क्या, हमारी नमाज क्या होगी, और कभी अल्लाह जन्नत दे, अल्लाह ख्वाहिश है जन्नत की, अल्लाह की रहमत की, और डर है इबादत के कबूल ना होने का। अल्लाह के नेक बंदे ऐसे होते हैं, ऐसे नहीं होता कि चार रकात नमाज पढ़ लिया तो बहुत बड़ा एक तीस मारखा बन गए, अरे नमाज पढ़ा हूँ जी, पांच वक्त की नमाज पढ़ता हूँ, नमाज कबूल होती क्या, ये भी तो देखना चाहिए। बहुत सारे लोग रोज़ा रखते हैं उनका रोज़ा कबूल नहीं होता, बहुत सारे लोग नमाज पढ़ते हैं उनकी नमाज कबूल नहीं होती, बहुत सारे लोग ज़कात देते हैं उनकी ज़कात कबूल नहीं होती, बहुत सारे लोग हज करते हैं उनका हज कबूल नहीं होता। हज जैसा करना वैसा करो, जकात देते हैं वैसा दो, रोज़ा जैसे रखना वैसा रखो, नमाज जैसे पढ़ना वैसा पढ़ो तो कबूल होती अल्लाह की। तो हम लोगों को यही गुरूर है कि हम नमाजी हैं, नमाज पढ़ते हैं, मुसलमान हैं, ये गुरूर काम नहीं देगा। कोताहियाँ बहुत हैं, गलतियाँ बहुत हैं। अल्लाह फरमाते हैं, जिस अल्लाह ने आसमानों को पैदा किया, आसमान के अंदर कितने तारे, क्या क्या कुदरत के निशानियां हैं, अल्लाह अकबर, आसमान के ऊपर कितने आसमान हैं, खलक सबा समावात तिबाका, पे दर पे अल्लाह ने सात आसमानों को पैदा किया, एक आसमान से दूसरे आसमान की दूरी कितनी है, 500 साल की दूरी है, अल्लाह अकबर, गौर किए, कुरान पढ़ते हैं तो समझना चाहिए ना क्या है, आसमानों को अल्लाह ने पैदा किया, और ये भी कि अल्लाह ताला ने आसमान को हमने तुम्हारे लिए छत बनाया, कभी कोई रिपेयर की जरूरत नहीं है, कभी कुछ नहीं है, इस आसमान से सब कुछ आता जाता है नीचे ऊपर, अल्लाह का हुक्म आता, हमारे अमाल जाते, हमारी रूहें मोमिन की अर्श तक जाती, काफिर की रूह आसमान तक जाकर वहीं से ज़मीन में गिर जाती, कितनी कुदरत की निशानियाँ हैं जी। आसमान को अल्लाह हुक्म देता है तो बारिश बरसाता है, हुक्म देता है तो बारिश को रोक लेता है आसमान, आसमान खुद कुछ नहीं कर सकता, जो हुक्म मिलता है आसमान को वो अल्लाह ताला का हुक्म बजा लाते, ज़मीन की हर मखलूक अल्लाह का हुक्म बजा लाती, पहाड़ भी, ज़मीन भी, आसमान भी, परिंदे भी, मछली भी, जानवर भी, सब अल्लाह का हुक्म बजा लाते सिवाय इंसान के, जिनके तो हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं ना, फरिश्ते तो अल्लाह का हुक्म बजा लाते हैं, वो तो मालूम ही है, वइम मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही वलाकिन ला तफ़क़हूना तस्बीहहुम, ज़मीन की हर चीज़ अल्लाह की तस्बीह में मशगूल है, लेकिन तुम समझते नहीं उस तस्बीह को, कंकर भी तस्बीह पढ़ती है, पहाड़ भी तस्बीह पढ़ता है, आसमान भी तस्बीह पढ़ता है, सब सब, तो वफिस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, ये जो आसमान तुम देखते हो ना, तुम्हारी ग़िज़ा भी है, पानी बरसेगा तो ज़मीन गल्ला उगाएगी, और तुम नहीं मानोगे तो यहीं से अज़ाब भी उतरेगा। आम तौर पर अल्लाह का अज़ाब आसमानी से उतरे, हाँ कभी जलजला भी आया, हवाएं भी आए, वो भी अज़ाब, लेकिन ज़्यादातर आसमान से हुक्म आता अल्लाह का, वो चाहे तो आसमान ही बरसाता है, आग की बारिश बरसाता है, पत्थरों की बारिश बरसाता है, और अगर अल्लाह का हुक्म होता तो ज़मीन हवाएं चलाती है, हवाओं से उठा उठा कर फेंकती है, जैसा कि कौम आद और कौम समूद को हुआ, अल्लाह अकबर, मामूली चीज़ है क्या, आसमानों पर गौर करो, ये क्या चीज़ है। मेराज के वाक़े से तो मालूम है कि आसमान के दरवाजे भी हैं, खुलते हैं, बंद होते हैं, कितने दरवाजे होंगे आसमान के, अल्लाह को मालूम, सुभान अल्लाह, आसमान के गेट भी इधर उधर हैं, दरवाजे भी इधर उधर हैं, रास्ते भी इधर उधर हैं, बस समा इदातिल हुबुक,
आसमान के रास्तों वाले आसमान की कसम, अल्लाह अकबर। जमीन में रहते हो तो आसमान को मालूम रहता है आदमी को, इधर वेस्ट है, इधर साउथ है, इधर नॉर्थ है, इधर ईस्ट है। जमीन से ऊपर उतरने के बाद, चढ़ जाने के बाद ऊपर, उसको क्या मालूम। हाँ, अल्लाह ने वही रास्ते बना के रखे, वही हवाई जहाज बताता इधर ये है, उधर वो है, ऐसा है। ये सब तो अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ हैं ना। अल्लाह ने आसमान इंसान को इतनी अकल दी, फरमाते अमन खलक समावत, तुम गौर करो आसमानों पर कितनी कुदरत की निशानियाँ अल्लाह ताला ने आसमान में रखी हैं। हाँ, गौर करना चाहिए। बारिश आए, बारिश ना आए, धूप ज़्यादा हो, कुछ भी हो, अल्लाह की मखलूक पर। वल अर्ज़ा, ज़मीन को भी अल्लाह ने पैदा किया। ज़मीन को पैदा किया अल्लाह ताला ने, पहाड़ों को बसाया, बसाया इसमें, पहाड़ गाड़े, दरख्त उगाए, कितनी चीज़ें। ज़मीन कुछ भी करो ज़मीन पर, हालांकि बोलने की उसको पूरी ताकत है, लेकिन अल्लाह ने उसको खामोश रखा है। अलबत्ता ज़मीन कहती है इंसान से, अरे मगरूर इंसान, जो कुछ करना चाहता कर ले, आखिर मेरी इतना पास ना आएगा तू, मेरी गड़े में तो दफन होगा। हाँ, ज़मीन उससे कहती है। तो ज़मीन क़ियामत के दिन गवाही देगी, अल्लाह ये यहाँ नमाज पढ़ा, यहाँ नमाज पढ़ा, यहाँ जिक्र किया, अल्लाह अकबर। ज़मीन ही नहीं, अल्लाह के रसूल तो फरमाते हैं, मौज़िन जब अजान देता है, उसकी अजान की आवाज़ कहाँ तक जाती, वहाँ तक के पत्थर, दरख्त सब क़ियामत में गवाही देंगे, अल्लाह ये तेरी तौहीद बुलंद करता था, मस्जिद में खड़े होकर लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता था। देखो अजान में वो तासीर भी रखी अल्लाह ने, अजान शुरू हुई तो शैतान भागता है, उसको आवाज़ पसंद नहीं है। अल्लाह ऊपर कहते हैं तो शैतान कहता है मैं बड़ा हूँ कि अल्लाह बड़ा है, लेकिन ताकत नहीं है उसके अंदर, भागता है, भागता है। जहाँ तक अजान की आवाज़ जाती है वहाँ तक भाग के सांस लेता है। क्या चीज़ है ज़मीन के अंदर, क्या क्या अल्लाह ने रखा है ज़मीन के अंदर, कितने खजाने रखे हैं ज़मीन के अंदर अल्लाह ताला ने। सिर्फ मिट्टी है क्या, लोहा भी है, सोना भी है, चांदी भी है, धात कितनी धाते हैं, कोयला भी है, अल्लाह अकबर। कितनी चीज़ें ज़मीन की पैदावार से तैयार होती हैं, पेट्रोल से कितनी चीज़ें तैयार होती हैं। ज़मीन का मतलब सिर्फ ये नहीं कि सब गेहूँ चावल उगाती, नहीं, क्या क्या खजाने अल्लाह ताला ने ज़मीन में रखे हैं, सुभान अल्लाह। गौर करते हैं क्या हम लोग, कहाँ गौर करते हैं। ज़मीन को सब कुछ बर्दाश्त करती, ज़मीन आप पेशाब किए बर्दाश्त करती है, पाखाना किए बर्दाश्त करती है, इबादत किए बर्दाश्त करती, सब करती है। तो ज़मीन की, ज़मीन भी अल्लाह की कुदरत की एक निशानी है। अमन खलक समावाती वल अर्द, फिर उसके बाद फरमाया अल्लाह ताला ने, वह अनज़ल लकुम मिनस समाई मान, तीसरा एहसान अल्लाह का, अल्लाह ने आसमान से बारिश बरसाया, ये भी अल्लाह का एहसान। और बारिश को रहमत कहते हैं, बारिश को रहमत कहते हैं, यकीनन अल्लाह की रहमत है। ज़्यादातर अल्लाह की रहमत ही नाजिल होती है, अजाब तो कभी कभी नाजिल होता है। ये अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ताला ज़मीन से, आसमान से पानी बरसाया। फिर अल्लाह ताला कहते हैं, फम्बत नबी हदा तबह जा, और रौनक वाले बाग अल्लाह ने पैदा किया। कितनी रौनक है ज़मीन में, जहाँ फूल की क्यारियाँ हों, जहाँ फूल की झाड़ियाँ हों, जहाँ फूल हों, फल हों, हर वो ज़मीन जिसके अंदर फल फूल ज़्यादा हो, बहुत प्यारी ज़मीन होती है, हर आदमी उससे मोहब्बत करता है। हिंदुस्तान के अंदर कश्मीर को देख लो, कितनी अल्लाह ने वहाँ खूबसूरती रखी है, कितने फूल फल वहाँ तैयार होते हैं,
शिमला को देख लो, कितनी चीजें वहीं तैयार होती। वैसे हर जगह अल्लाह ताला ने क्या क्या रखा है, कुछ तो अल्लाह ताला खुद उगाता है। बारिश के बाद हरा भरा सब कुछ हो जाता है, जमीन की रौनक आ जाती है। और कुछ लोग इंसान उस दरख्त को ला के उगा के पानी डाल के खुश होते हैं। हमारे घर में फूल का झाड़ है, गुलाब का पौधा हमारे घर में है, फुला है, ये सब अल्लाह की दिव्य अकल को तुम इस्तेमाल करके अल्लाह के बसाए हुए बाग को देखो, या तुम जो अपना बाग बसाते हो उसको देखो। हदाय खदाता बहजा माँ काना लकुमन तुम भी तो शजरा। अल्लाह की यह बारिश ना होती, जमीन के अंदर वो ताकत ना होती, तो तुम दरख्त उगा सकते? फूल के झाड़ हों, फल के झाड़ हों, फूल के क्यारियाँ हों, अल्लाह की कुदरत ना हो, अल्लाह की रहमत ना हो, क्या तुम उगा सकते इन चीज़ों को? नहीं। माँ का नलकुम तुम भी दोष जरा, तुम अपनी ताकत से, अपनी तदबीर से, अपने अकल से कुछ भी नहीं कर सकते। जमीन में ही वो चीज़ उगेगी, पत्थर में कोई लगा पेड़ दे नहीं उगेगी, दूसरे की चीज़ में लाके वो पौधा बो दे तो क्या वहाँ जा रखता आएगा, हवा में आ जाएगा? नहीं आएगा जी। अल्लाह ने ज़मीन में ताकत रखी, तुम अपने से कोई चीज़ पैदा नहीं कर सकते। दरख्त को भी तुम अपने से पैदा नहीं कर सकते। ज़मीन की ताकत जितनी है अल्हम्दुलिल्लाह, लोग क्या करते हैं, और ज़मीन में अल्लाह ने इतनी ताकत रखी है, ज़मीन की ताकत कभी ख़त्म नहीं होती। वह बारका अल्लाह ने कहा, ज़मीन में हमने बरकत रखी है, कहा अल्लाह ने बरकत। 100 साल से, 1000 साल से भी अगर गल्ला उगाते हैं, ज़मीन बाकायदा उगाते रहती, उगाते रहती, उगाते रहती है, वो कभी बांच नहीं होती। जानवर हो, इंसान हो, चंद बच्चे पैदा करके ख़त्म, उसके बाद बच्चे होते नहीं, लेकिन ज़मीन के बच्चे बराबर होते रहते हैं। करोड़ों साल से क्या क्या चीज़ उगती है ज़मीन में? ख़जाना ख़त्म हुआ क्या ज़मीन का? खजाना ख़त्म नहीं हुआ, यहाँ नहीं निकला वहाँ निकलता, वहाँ नहीं निकला वहाँ निकलता। कितनी बड़ी कुदरत है ज़मीन के अंदर अल्लाह ताला ने रखी है। तुम दरख्तों को भी अल्लाह की कुदरत के बगैर उगा नहीं सकते, यह घास का पौधा उगा नहीं सकते तुम, सब अल्लाह की कुदरत है। गौर करो तो अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ कितनी ज़्यादा हैं। इलाहुम अल्लाह, क्या अल्लाह के सिवा भी कोई इबादत के लायक है? जिसने तुम पर इतने एहसान किया उसी के ना इबादत करना चाहिए? दूसरा माना यूँ लिखा गया, क्या अल्लाह के साथ कोई और भी शरीक है क्या? आसमानों को बनाने में, ज़मीन को बनाने में, पौधों को उगाने में कोई शरीक नहीं? इलाहुम अल्लाह, बल हुम कौमुन यादिलून, ये मक्के के लोग, ये काफिर इतना सब जान के भी अल्लाह के साथ शरीक ठहराते हैं। कोई ये नहीं कहते आसमानों को किसी ने पैदा किया अल्लाह के सिवा, अल्लाह भी स्वामी जी भी मिलाकर अल्लाह ये पैदा किए, ज़मीन अल्लाह भी फलां पीर साहब भी मिलकर, ये कोई नहीं कहता, सब यही मानते हैं। अगर अल्लाह ने कहा, अगर तुम उनसे पूछो उनको कौन पैदा किए, लयकुलुन्नल्लाह, कहेंगे अल्लाह ही हमको पैदा किया। आसमानों को ज़मीन को कौन पैदा किया पूछो काफिरों से, कहा अल्लाह ही पैदा किया। लेकिन इबादत उसके साथ दूसरों की करते हैं, वो ये नहीं कहते कि अल्लाह के साथ सब मिलकर ज़मीन बनाए, फरिश्ते सब मिलकर फलां मिलकर, ये नहीं कहते, लेकिन इबादत दूसरों की करते हैं। पलहुम कौम यादिलून, लेकिन ये लोग ऐसे हैं कि अल्लाह के साथ शरीक ठहराते हैं, इतने एहसान अल्लाह के। फिर अल्लाह फरमाते हैं, अम्मन जालल अर्दा करारा व जालल खिलालहा अनहारा व जालहा रवासिया व जाल बैनल बहरैन हाजिज़ा अइलाहुमल्लाह। यहाँ भी अल्लाह के 4-5 एहसान आते हैं। अल्लाह ने ज़मीन को
एकदम सीधा पैदा किया, मजबूत बनाया, डुलती हलती नहीं है, है ना, बैलेंस ऐसा नहीं है, जमीन कभी ऐसी कभी वैसा नहीं। ये कैसे मालूम होगा? अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जमीन के नीचे पानी है और पानी के नीचे आग है। अल्लाह अकबर, जमीन पर है पानी पर जमीन है, पानी पर जो चीज होती है हलते जुलते रहती है। अम्मन जाले लर्दा करारा, अल्लाह की कुदरत देखो कि अल्लाह ने जमीन को मजबूत बनाया, टिकी हुई है जमीन। अल्लाह का जब हुक्म होता है ना तब जलजला आता है, नीचे ऊंचे होती है, और अल्लाह की कुदरत नहीं तो रोजाना जमीन में घुसते उठते निकलते दफन होते ऐसा होता, लेकिन अल्लाह ने इसको बराबर मजबूती के साथ थाम के रखा है। वो कैसे थाम के रखा है? वजाल अमन जाल करारा वजाल खिला नारा, जमीन की एक और भी क्या है, जमीन के नीचे अल्लाह ने पानी रखा है, इधर से नहरें उधर से नहरें, ऊपर कुछ नहीं है, खोदते जाओ खोदते जाओ, 10 फीट में पानी निकला, 100 फीट में पानी निकला, 500 फीट में पानी निकला, पूरे जमीन के अंदर अल्लाह ने पानी की नहरें दौड़ा दी। अगर ये ना होता तो सिर्फ आसमान का पानी, आसमान का पानी भी जमीन के अंदर ही जाके हमको काम देता, वो भी अल्लाह ताला स्टोर करता है जमीन में। सुभान अल्लाह, ये कितना पानी आता है भाई मद्रास में पीने का पानी, अल्लाह अकबर, कितना निकालते हैं पानी। देखो अल्लाह ने पानी जमीन के अंदर रखा है, ये पानी तुमको काम देता है। वजाला खिलाला अनहारा, जमीन के अंदर नहरें दौड़ा दिया अल्लाह ताला, कहीं ऊपर ही है कहीं बहुत नीचे है, कहीं दूर तक नहर नहीं उसके बाद नहर है, जैसे मक्का है वहां कहां नहरें मिलती हैं, पहाड़ी जमीन है और सब सिर्फ पत्थर ही पत्थर है, खोद कर भी नहीं देख सकते। वहां से चले जाओ 60 किलोमीटर ताइफ, हाँ साहब वहां जमीन है, खोदो पानी निकलता है। हाँ अल्लाह की कुदरत देखिए, कितनी नहरें, ये नहरें कुछ तो हमको नजर आती हैं, जैसा कि बहुत सारे नाले वगैरह हैं, जैसे जमुना गंगा सरस्वती कृष्णा, कितनी नहरें हैं भाई, पानी बरसा के अल्लाह ताला उन नहरों को जिंदा रखा है, बहते रहता है पानी, बहते रहता है पानी, और पानी निकलते भी रहता है। वजाल खला, अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने नहरें बह के रखी है। वजाल लहा रवासिया, इन जमीन को, इस जमीन को हरकत से रोकने के लिए अल्लाह ने मजबूत पहाड़ गाड़े हैं। कितने बड़े बड़े ऊंचे पहाड़ हैं, अल्लाह अकबर, बहुत ज्यादा पहाड़ हैं, इतना पहाड़ पहाड़ के सब हिमालय का पहाड़ सारी दुनिया में मशहूर है, ऐसे बड़े पहाड़ भी हैं। मक्के के अंदर भी हमने देखा कितने पहाड़ हैं, हर तरफ पहाड़ ही पहाड़, पहाड़ ही पहाड़ है। सुभान अल्लाह, जहां ज्यादा पहाड़ होते हैं शायद वहां जलजला नहीं आता, वो भी अल्लाह की हिकमत, वो भी अल्लाह की मसलियत। ये पहाड़ हैं, लेकिन उन पहाड़ को बैलेंस के लिए कायम करके भी अल्लाह चाहता है सब पहाड़ भी जवाब दे जाते हैं, जलजला आ जाता है। जब देखो ईरान में जलजला आते रहता है, गंदा बस्ती है, गंदा लोग हैं, बेईमान लोग हैं, अहले सुन्नत के दुश्मन हैं, हाँ बहुत जलजले आते रहते हैं। तो देखो अल्लाह ताला ने कहा कि एक अल्लाह का एहसान ये भी है कि अल्लाह ताला ने मजबूत पहाड़ों को जमीन के ऊपर गाड़ के रखा है ताकि जमीन हरकत ना करे, ये भी अल्लाह का एहसान है। वजाल बैनल बहरैन हाजिज़ा, और एक कुदरत का करिश्मा, तीन हिस्सा पानी
ایک حصہ زمین, اسی لیے اردو میں اس کو کہتے ہیں دنیا کو ربع مسکون. ربع کا مطلب ون فورتھ, ربع ون فورتھ, تین حصہ پانی ایک حصہ زمین. اب یہ تین حصہ جو پانی ہے, اللہ نے کھارا پانی بہت زیادہ رکھا ہے, میٹھا پانی بھی رکھا ہے, دونوں پانی کبھی ملتے نہیں. اس کے اندر وہ چلا جائے, اس کے اندر وہ چلا جائے, ایسا ہوتا ہی نہیں. بالکل دونوں کے درمیان ایک آڑ بنا کے رکھا ہے, ایک روک بنا کے رکھا ہے, کبھی دونوں پانی ملتے نہیں. ایسے سمجھیے تیل ہے پانی ہے, آپ تیل میں پانی ڈالیں, پانی میں تیل ڈالیں, تو دونوں الگ الگ رہتے ہیں. یا تو پانی دونوں ہی ہے, فرق اتنا ہے کہ ایک میٹھا پانی ہے, کھارا پانی ہے. یہ اللہ نے بہت بڑی قدرت کی نشانی لوگوں کو بتائی ہے. اور یہ جو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج سے 1400 سال پہلے قرآن میں بتا دیا, دونوں سمندر کے درمیان آڑ ہے, پردہ ہے. وہ بینہما برزخ لا یبغیان, ہاں دونوں سمندر کے درمیان پردہ ہے, ایک میں جا کر دوسرا پانی نہیں مل سکتا. ایسا قرآن مجید میں 3-4 جگہ اللہ نے فرمایا. کتنی بڑی قدرت کی نشانی ہے. دنیا سب کو بتاتے ہیں لوگ, دیکھو یہ سمندر ہے, یہ سمندر ہے, اس کا رنگ جو میٹھے پانی کا ذرا نیلا رنگ ہے, اور جو کھارے پانی کا سمندر ہے اس کا رنگ ذرا ہرا رنگ ہے. بالکل دونوں, کشتی ادھر سے جاتی ادھر سے آتی, دونوں ایک دوسرے, لیکن پانی نہیں ملتا. سبحان اللہ, یہ بھی اللہ کی قدرت ہے کہ میٹھے پانی کا سمندر. اسی کو جائے تو دنیا میں جتنے زمین کے اندر چشمے ہیں شاید اسی میٹھے پانی سمندر کے چشمے ہیں. زمین کا پانی عام طور پر میٹھا ہوتا ہے. ہاں زمین کو گندا کر دیتے ہیں تو زمین کے اندر کا پانی بھی خراب ہو جاتا ہے. وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا, دونوں سمندر کے درمیان اللہ تعالیٰ نے ایک آڑ رکھ دی ہے, کبھی ملتے ہی دونوں پانی. اور کیا اسے رکھ دیا, کیا اللہ تعالیٰ نے سمندر کو پیدا کر کے مسلسل حرکت رکھی اس میں. ہم تو صرف کھارے پانی کا سمندر دیکھتے ہیں نا, مدراس میں دیکھو, بمبئی میں دیکھو, اور وجے واڑہ میں دیکھو, فلاں جگہ دیکھو, کتنی سمندر ہے نا, سب کھارے سمندر ہیں. یہ کبھی خاموش رہتے ہیں؟ نہیں صاحب, وہ پانی پیوریفائی کرتے رہتا ہے سمندر. ویسے ہی رہے تو بدبو آ جائے گی پانی میں. کیا کیا سب ڈالتے سمندر میں, مچھلیاں کتنی مرتی ہیں, کیا کیا ہوتا ہے سمندر میں. اللہ نے وہ پانی کو مسلسل حرکت میں رکھا ہے, ایک منٹ بھی سمندر خاموش نہیں رہتا. ہم سمجھتے دور سے لہر آتی, آتے آتے ہاں ختم, پھر دوسری لہر اٹھتی, پھر تیسری لہر اٹھتی. صبح کیا, شام کیا, 24 گھنٹے مسلسل سمندر کام کرتے رہتا ہے. سبحان اللہ. اور چاندنی راتوں میں تو اور زیادہ, راتوں میں بہت اوپر اوپر اچھلتا. اس کا کنیکشن اللہ نے چاند کا بھی سمندر سے رکھا ہے. اللہ اکبر. اگر ایسے ہی چھوڑ دے پانی نا تو سڑ جائے گا, گندا ہو جائے گا. مسلسل حرکت میں رہتا ہے پانی. اسی لیے کہتے ہیں اگر تھوڑا پانی ہے کسی گڑے میں جمع ہے, وہ خراب پانی ہوگا, وضو نہیں کر سکے, پیشاب شاب کر دیتے نا کوئی, ویسے بہتا ہوا پانی ہے, ہاں اس میں کوئی پیشاب کرو, پاخانہ کرو, ہاں وہ پاک ہے پانی. بہتا ہوا پانی ہمیشہ پاک ہے. کتنی بڑی اللہ کی قدرت ہے جی, کتنے نالے, کتنے ندیاں, اور اتنا بڑا سمندر. سبحان اللہ. غور کر کے دیکھو, ایک پانی پینے کے لائق ہے اور ایک پانی پینے کے لائق ہے. ملح اجاج, کسیلا اور کڑوا ایک پانی, سمندر کا پانی ویسی ہے, کوئی ایک گلاس نہیں پی سکتے. اللہ کے رسول سے صحابہ نے پوچھا,
अल्लाह के रसूल हम समंदर में शिकार करने जाते, कश्ती पर बैठकर मछली शिकार करने जाते, पानी ज़रा रख लेते पीने के वास्ते। अब हम लोग समंदर में हैं, नमाज का वक्त हुआ, अगर हम ये पीने के पानी से वजू करेंगे तो प्यासे हो जाएंगे, तो समंदर के पानी से वजू करें। अल्लाह के रसूल कहा जी समंदर के पानी से वजू करो, उसका पानी पाक है। ये पाक इसलिए है कि मुसलसल समंदर हरकत में रहता है। जाके समंदर के पास खड़े हो जाइए, देखते रहिए कि अल्लाह की क्या क्या कुदरत है। एक लहर आती एक 10 मीटर और एक लहर आती 20 मीटर तक जाती। अल्लाह अकबर। ये लोग तफरी करते जाके अल्लाह की कुदरत की निशानी नहीं देखते। अल्लाह की कितनी बड़ी कुदरत है, समंदर कितना गहरा है कौन देख सकता। किनारे के तक तो देख लेते, लेकिन जो गहरा समंदर है अल्लाह अकबर, उसको कौन देख सकता है कितने नीचे है। कहा का अल्लाह के रसूल पाक है उसका पानी। वल हिल्लु मैततुहु, जो भी समंदर में मर जाए ना समंदर की मछली, वो तुम्हारे लिए पाक है, खा सकते हैं, हलाल है, उसको जिबा करने का हुक्म नहीं है। अल्लाह अकबर। कहते हैं कि जितने जानवर हैं सबका खून रगों में दौड़ते रहता है, इंसान हो जानवर हो रगों में दौड़ता, काटने से ही वो रगों के खून बाहर आता। जितने जानवर हैं इंसान हैं सबके रगों में खून दौड़ते रहता है, वो रगें यहाँ कटती हैं तो रगें पूरा खून उठा कर फेंक देती, वो गोश्त पाक हो गया। मछली का मामला ऐसा है, रगे नहीं मच्छी को, जो कुछ खून है उसके कांटे के पास जमा हो जाता, बस हो गया, इसलिए जिबा करने की जरूरत ही नहीं मछली को, उसका खून ही जब समय कांटे की जगह जमा हो जाता बस। वो भी अल्लाह की कुदरत है, सबका खून रगों में दौड़ता है और मछली के रगें भी नहीं है, बस अल्लाह ने एक निज़ाम रखा है, मछली मरती है तो पूरा खून वहाँ एक जगह जमा हो जाता है। सुभान अल्लाह, अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ कितनी हैं जी, कहाँ गौर करते हैं। अल्लाह के बंदे तो यतफक्करून फी खल्क़िस समावाति वल अर्ध, अल्लाह के नेक बंदे तो ज़मीन आसमान की चीज़ों को देखते हैं। रब्बना मा खलक़्त हाज़ा बातिला, अल्लाह तो ज़मीन आसमान की कोई चीज़ भी बेकार नहीं पैदा किया। अल्लाह या तो हमसे फ़ायदा उनको होता है और ज़्यादातर उनसे फ़ायदा हमको होता है। सूरज से किसको फ़ायदा होता है, हमको होता है। चाँद से फ़ायदा किसको होता है, हमको होता है। बारिश से फ़ायदा किसको होता है, हमको होता है। हवाओं से फ़ायदा किसको होता है, हमको होता है। अल्लाह अकबर। सारी चीज़ों से हम फ़ायदा उठाते हैं, तो अल्लाह ताला ने कुदरत की अपनी निशानियों का जिक्र किया। अहिला, क्या फिर भी तुम समझते हो कि इन चीज़ों के पैदा करने में अल्लाह के साथ कोई और था, कोई और है, या फिर तुम ये समझते हो कि अल्लाह के सिवा और की भी इबादत करनी चाहिए। देखो तकरीबन 9 नेमतों का 2 आयतों में जिक्र हो गया, अल्लाह का एहसान ये है, अल्लाह का एहसान ये है, अल्लाह का एहसान। ये कब होगा, इंसान शोरी ज़िंदगी गुजारे, हर चीज़ को सोचे, हर चीज़ पर उसका यकीन होना चाहिए, जो कुछ होता है अल्लाह के हुक्म से होता है। अब पूरी तैयारी करके गए सफ़र की, हज के लिए, उम्रे के लिए, नहीं साहब हवाई जहाज उड़ गया, अब लेट से पहुँचे, रास्ते में रुकावट, फौरन अल्लाह तो देर में लिखा था भाई नहीं कर सका उम्रा। अल्लाह अकबर। बस में बैठे हादिसा हो गया, पे अल्लाह ने तकदीर में लिखा था हादिसा हो गया। कुछ भी होता है अल्लाह अल्लाह, जमीन आसमान की कोई चीज़ अल्लाह के इरादे के बगैर हरकत नहीं कर सकती। दरख्त का एक पत्ता भी अल्लाह के हुक्म के बगैर गिर नहीं सकता। अल्लाह की कुदरत इतनी है, अल्लाह की ताकत इतनी है, लिहाजा हमको चाहिए कि हम अल्लाह के बंदे बनकर रहें,
अल्लाह के साथ दोस्त बन के ना रहें। दोस्त का मतलब यह कि जैसा आशने रहते ना वैसा ना समझें। अल्लाह सबका वाली मालिक माबूद है, बंदे सब उसके गुलाम हैं। इतनी बड़ी कुदरत की निशानियाँ अल्लाह ताला ने कुरान में जा बजा जिक्र किए। कितनी कुदरत की निशानियाँ, मैंने कहा था ना 80 आयतें अल्लाह के तौहीद, उसकी कुदरत, रसूलों के पैगाम, इसी पर ज़्यादा से ज़्यादा 10% आयतें अहकाम की होंगी। ये 10% आयतें दूसरे कुछ चीज़ों से मुतल्लिक होंगी अम्बिया के तौर से। अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ मानोगे तो फिर हम तौहीद वाले हो जाएंगे। अल्लाह की कुदरत की निशानियों पर हमारा ईमान हो जाएगा, गुनाह छोड़ देंगे। अल्लाह की कुदरत की निशानियों को हम मान लेंगे, जन्नत को मान लेंगे, तो इबादत का शौक पैदा होगा। इसका ख्याल करना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको कुरान पढ़ने की, समझने की, उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। आने वाला आखिरी अशरा ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह के जो बंदे एतिकाफ़ करना चाहते हैं, अल्लाह ताला उनके एतिकाफ़ को आसान करे, उनके एतिकाफ़ को कबूल करे। अल्लाह ताला हम सारे मुसलमानों के लिए शब कदर नसीब फरमाए। दुनिया के सारे लोगों की मुश्किलों को, परेशानियों को अल्लाह ताला दूर फरमाए। अल्लाह ताला बारिश बरसाए, रहमत बरसाए, मौसम की सख्ती को दूर करे। सारे मजलूम मुसलमानों के अल्लाह ताला मदद फरमाए। जालिमों का खातिमा करें। अल्लाह ताला ज़मीन और आसमान को सुकून और इत्मीनान की जगह सबके लिए बनाए। अल्लाह ताला की रहमत हम पर नाजिल हो। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।